दोस्तों, ये है स्ट्रेंजर कंपनी का PBT 701 700 वाट एम्पलीफायर। तो इस एम्पलीफायर में कुछ प्रॉब्लम है, तो देखिए हम एम्पलीफायर को ऑन करते हैं। देखिए दोस्तों, इस एम्पलीफायर में एक आवाज़ निकलता है। हम इसका जो वॉल्यूम है उसको 0 कर दिया है, इसके बाद भी वो आवाज़ आता है। तो देखिए कैसे हम इस एम्पलीफायर को ठीक करते हैं। एम्पलीफायर का और सब कुछ ठीक है, लेकिन ऐसा जो आवाज़ है, ये जो चड़ करता है, तो इसी आवाज़ को हम ठीक करेंगे। तो हम इस एम्पलीफायर को बंद कर देते हैं। बंद कर दिया है। एम्पलीफायर को हम खोल लेते हैं। दोस्तों, हमारा इस वीडियो आपको अच्छा लगे तो हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। और जिस दोस्तों ने हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, और एक बात, बेल आइकन भी ज़रूर बजाइए, नहीं तो हम जब नया वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास नहीं जाएगा। तो इसलिए बेल आइकन भी बजा दीजिए। दोस्तों, पहले हम ये जो टैपिंग पॉइंट है, इस टैपिंग पॉइंट को हम डायरेक्ट यहीं पर कनेक्शन करेंगे। इसको खोल के यहीं पर डायरेक्ट कनेक्शन करेंगे। देखिए, ये जो यहाँ पर भी ये जो दोनों टैपिंग पॉइंट है, इसको भी हम डायरेक्ट कनेक्शन करेंगे। ये जो टैपिंग पॉइंट का वो जो जैक है ना, ये लूज कनेक्शन हो जाता है। तो लूज कनेक्शन होने से ऐसे आज हो जाता है। तो पहले हम इस
जैक को हम डायरेक्ट कनेक्शन कर देते हैं।
दोस्तों ये जो टैपिंग पॉइंट था हम इसको डायरेक्ट कनेक्शन कर दिया है। इस टैपिंग को हमने काट के अभी हम लाइन देंगे और इसको चेक करेंगे। अभी हम इसको लाइन देके चेक करेंगे। दोस्तों ये हम जो टैपिंग पॉइंट था उसको हमने डायरेक्ट कनेक्शन कर दिया है, उसके बाद भी ये आवाज़ आता है। तो हम पहले जो टैपिंग पॉइंट को ठीक किया वो ठीक था। अभी हम इस जो पहले जो बोर्ड है, ये जो बेस टेबल का जो बोर्ड है, इस बोर्ड को हम ठीक करेंगे। इस बोर्ड का प्रॉब्लम है तो हम इस बोर्ड में ये जो ट्रांजिस्टर है, देखिए ये जो ट्रांजिस्टर है 1 2 3 4, ये जो 4 पीस ट्रांजिस्टर है, इस ट्रांजिस्टर को हम चेंज करेंगे। इसी ट्रांजिस्टर ख़राब होने से ऐसा आवाज़ होता है, तो इसलिए हम इस जो ट्रांजिस्टर है इस ट्रांजिस्टर को हम चेंज करेंगे। दोस्तों ये जो ट्रांजिस्टर हमने खोल लिया है, इस ट्रांजिस्टर का मान है BC548। तो ये BC548 ट्रांजिस्टर 4 पीस हम चेंज करेंगे। हम ट्रांजिस्टर ले लिया है, नया ट्रांजिस्टर ले लिया है, तो हम इसको लगाएंगे BC548। इसको हम लगा लेते हैं। পরে গেটটা ঠিক করেছে। বহুত দিন আসিনি বলে ঘুরে আসি, তাও দেখা করে আসি। কি আসবে, ব্যবসা বাণিজ্যের যা হাল। এখন তো একটু হবে, কি কাজ করে হবে, পকেটে পয়সা থাকলে তো কাজ হবে। ट्रांजिस्टर को सेट कर लिया है, अभी हम सोल्डरिंग कर देते हैं।
एक मिनट। दोस्तों हम ट्रांजिस्टर को लगा दिया है। देखिए ट्रांजिस्टर, नया ट्रांजिस्टर लगा दिया है। अभी हम इसको चेक करेंगे। वॉल्यूम 0 कर दिया है। अभी हम टेस्ट करेंगे। लाइन दे दिया है। देखिए हम लाइन दे दिया है। देखिए अभी कोई आवाज नहीं है, आवाज ठीक है। अभी हम गाना चला के देखेंगे। फिर से हम देखिए, फिर से हम लाइन दे दिया है। कोई आवाज नहीं है, वॉल्यूम 0 है। देखिए अभी 0 है, कुछ आवाज नहीं है। पहले जब वॉल्यूम 0 था तभी वो जो चढ़ आवाज करता है, अभी नहीं है। अभी देखिए हम साउंड देंगे। देखिए अभी कुछ आवाज़ नहीं है, पहले जो आवाज़ था अभी नहीं है। तो एम्पलीफायर ठीक हो गया है। अभी हम इसको फिटिंग्स कर लेंगे। तो देखिए एम्पलीफायर को हम फिटिंग्स कर लिया है। अभी हम फिर से एक बार लाइन देते हैं। देखिए लाइन दे दिया है, कोई आवाज़ नहीं है। अभी हम वॉल्यूम बढ़ाएंगे। ये एम्पलीफायर ठीक हो गया है। अभी बंद कर देते हैं।